नमस्कार दोस्तों आज का वीडियो एक अनोखा वीडियो है। एक हमारे सब्सक्राइबर भाई ने हमें कमेंट करके पूछा कि सर ये हमें कंफर्म करके बताइए कि एक हम गांव में छोटे से जो है कि पशुपालक हैं और एक हम अपना एक डेयरी फार्म खोलना चाहते हैं। तो सर आज हमें कंफर्म करके आप बताइए कि क्या डेयरी फार्म खोल के उसमें 5-10 गाय रख के क्या हम एक सुंदर अपना घर छोटा सा बना सकते हैं? क्या हम अपने भोजन का अच्छे तरह से बंदोबस्त कर सकते हैं, जो कि अपने पहनने के लिए एक अच्छे अच्छे कपड़े पहन सकते हैं, अपने बच्चों को पहना सकते हैं? तो आज चलिए हम इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल्स बताने वाले हैं कि क्या एक डेयरी फार्म एक घाटे का सौदा है या जो है कि एक इसमें बेनिफिट है, कितना बेनिफिट है और कैसे बेनिफिट है। और बहुत सारे हमारे पशुपालक कहते हैं कि नहीं, जो कि डेयरी फार्म अब घाटे का सौदा है, जो कि दूध का अच्छा रेट नहीं मिल पाता है। तो इस सारी तमाम बातों पर आज चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिए, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अपने जीवन का थोड़ा सा बहुमूल्य समय जरूर निकाल के इस वीडियो को देखिएगा। तो चलिए चलते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि पशुपालक मतलब कि एक डेयरी फार्म खोल रहा है, तो ध्यान से सुनिएगा। यह एक तरह का बिजनेस है, व्यापार है, और यह व्यापार एक बिजनेस माइंडेड व्यक्ति ही कर सकता है। एक साधारण व्यक्ति के लिए यह नामुमकिन है कि वो 5-10 गाय रखकर और सोचे कि डेयरी फार्म चला लें, तो ये बिल्कुल सफल नहीं होने वाला है। डेयरी फार्म चलाने के लिए डेयरी का प्रशिक्षण बहुत जरूरी है, और जानकारी अगर ना हो तो आपको जो है कि लॉस हो सकता है। आप गए मार्केट से, आप व्यापारियों से लाख लाख रुपए का गाय लाके 10 लाख का रख दिए गाय, और पता चला कि साल भर में किसी का जो है कि खोराहा हो गया, किसी का मुंह पक्का हो गया, किसी में थनेला हो गया, किसी का रेड वाटर हो गया, किसी का जो है कि खाने का सिस्टम खराब हो गया, किसी का डाइजेशन सिस्टम खराब हो गया, किसी का पतला गोबर हो रहा है। आप परेशान हो जाइएगा। आपको दूध बढ़ाने के लिए पशुओं का एक से एक फीड्स मिनरल मिक्सचर जो है कि चारा दाना आप दीजिएगा, तो पता चलेगा कि उसका जो है कि गोबर ही पतला होने लगा। तो आपके सामने एक से एक बढ़कर समस्या आएंगे, और वो समस्याओं से समाधान वही पा सकता है जिसके पास अच्छे खासे नॉलेज हो। बिना नॉलेज का डेयरी फार्म खोलना ये बिल्कुल जो है कि बेकार है, और ये घाटे का सौदा है। मैंने आपको ये बताया। हाँ, रहा सवाल कि आप छोटे से गांव में रह के एक डेयरी फार्म खोलना चाहते हैं और 2-4 गाय रख के, तो उसके लिए आपको सिस्टम से देखिए, बिजनेस माइंडेड मैंने पहले ही बताया। जैसे कि मान के चले कि मैं अपने घर पे एक गाय रखा हूं, सपोज दैट एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं आपको। एक गाय रखा हूं अपने खाने के लिए, लेकिन हमको खाना भी है प्लस में गाय का खर्चा भी निकालना है। तो आप एक ही गाय से जो है कि निकाल सकते हैं उसका प्रॉफिट और लॉस दोनों। कैसे, तो मैं बता देता हूं कि एक गाय हमारी जो है कि 10 लीटर दूध करती है। अब मान लीजिए बहुत बढ़िया गाय 10 लीटर सुबह करती है दूध, 10 लीटर शाम को करती है दूध, जो है कि एक दिन का 20 लीटर हो गया, और महीने का जो है कि 600 लीटर दूध हो गया। महीने में 600 लीटर दूध जो है कि हमारे महीने का गाय का दूध का हो गया। अब 600 लीटर का अगर दाम हम जोड़ें, तो चलिए, आपके हर शहरों में अलग अलग दाम होते हैं, हर क्षेत्र हर राज्यों में अलग अलग दाम होते हैं। तो मुख्यतः जो है कि हमारे क्षेत्रों में जो है कि जो ग्वाला ले जाता है दूध निकाल कर, तो उसको हमारा रेट लगाता है गाय का जो है कि 30 रुपए प्रति लीटर। 30 रुपए लीटर का मतलब हो गया कि आपका जो है कि 10 लीटर का 300 रुपया हो गया। 10 लीटर का कितना? 300 रुपया हो गया। तो 10 लीटर सुबह का हो गया 300 रुपया, 10 लीटर शाम का हो गया 300 रुपया, तो ये हो गया 600 रुपया। मतलब पर डे 600 रुपया, पर डे का 600 रुपया हो गया। अब एक दिन का ही निकालते हैं हम प्रॉफिट और लॉस। तो एक दिन के 600 रुपये में हमें क्या क्या देना होता है? सबसे पहले हमें अपने पशु को देना होगा उसमें क्या? तो उसका पहले दाना। अब बताइए कि 10 लीटर सुबह और 10 लीटर शाम को जो गाय दूध दे रही है, उसको हम क्या क्या देंगे? तो 10 लीटर दूध देने वाली गाय को हम आपको फीड फॉर्मूला बता रहे हैं। उसके लिए हमको कम से कम जो है कि 5 केजी अनाज देना होगा। 5 केजी अनाज में जो है कि गेहूं, जौ, मक्का, बाजरा, बिनोला खल, सरसों का खल, मस्टरडॉल का खल, चुन्नी, चोकर इत्यादि इसमें शामिल करने होंगे, तभी 10 लीटर दूध दे सकती है, अन्यथा वो 4 लीटर पर आ जाएगी। तो उसमें जो है कि सारे चीजों को अगर जोड़ दिया जाए अगर मार्केट से, तो ये तकरीबन 300 रुपीज जो है कि इसमें लग जाते हैं। 300 का मतलब ये हो गया कि उसमें जो है कि हमारा भूसा का भी खर्च है, हमारा जो है कि उसमें दाना का खर्च हो गया, चुन्नी का हो गया, खल का हो गया, मुख्यतः उसमें फिर हमारा फीड्स हो गया। तो ये सारे चीजों को जोड़ने के बाद मैंने एक हिसाब लगाया कि उसमें हमको तकरीबन जो है कि एक पशु में जो है कि 50 से 100 रुपए का प्रॉफिट होता है।
अन्यथा मान के चलिए कि 200 रुपए का ही प्रॉफिट हो, 400 रुपये आपकी पशु खिला देते हो आप, 200 रुपया बच जाए। अब 200 रुपया में भी आपको जो है कि अगर आपकी पशु बीमार हो जाए अगर 3 महीने पे, तो वो आपका जो प्रॉफिट है उसमें जो कमाए हैं 6, 7, 8, 10,000 रुपया, 5,000, 10,000 लग ही जाता है। तो यह एक तरह का, अगर उसमें भी प्रॉब्लम आ जाए तो बेचना पड़ता है आधे दामों पे, तो यह एक तरह का जो है कि घाटे का सौदा हो गया। लेकिन अगर फायदे के बारे में हम सोचे कि हमारी पशु जो है कि अगर उससे हमको फायदा निकालना है तो हमको किन किन बातों पर ध्यान देना होगा। अब प्रॉफिट कैसे हो हमारे पशु से, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अपना क्षेत्र का सबसे पहले चुनाव कीजिए मुख्यतः। अगर आप एक डेयरी फार्म है, डेयरी फार्म फॉर्मर है, डेयरी फार्म खोल के अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं तो मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। ये तो घाटे का सौदा सब बता देते हैं, लेकिन इस डेयरी फार्म में घाटा नहीं फायदा भी है, लेकिन चलाने वाला अगर सही हो तब। सबसे पहले जो डेयरी फार्म खोलना चाहता है उसको अपने क्षेत्रों का चुनाव करना होगा कि उस किस क्षेत्र से, राजस्थान से है, बिहार से है, यूपी से है, एमपी से है, वो सारे क्षेत्रों का चुनाव करे। जैसे कि मैं बिहार से हूँ और हमारा क्षेत्र जो है कि गर्म प्रदेश है, गर्मी जब आती है तो खूब कड़ाके की गर्मी होती है, ठंड आती है तो भी जो है कि बहुत कड़ाके की ठंड पड़ती है, बरसात होती है तो भी खुलकर बारिश होती है। तो इस कंडीशन में हमें कौन सी गाय रखना होगा, तो इस कंडीशन में हमको देसी गाय रखना होगा। जैसे देसी गाय में कौन कौन से गाय अच्छे नस्ल के होते हैं, थार पारकर आप ले लीजिए, गिर गाय ले लीजिए, ये सब सारी चीजें जो है कि जितने भी ये गाय देखते हैं आप, ये बिल्कुल जो है कि काकरेज, ये भी जो है कि अच्छी नस्ल की गाय है। तो ये सब गाय जो है कि बिल्कुल आपके गर्म को बर्दाश्त कर लेती हैं और दूध में दूध घटने का जो है कि क्षमता नहीं दिखाई देता है, दूध नहीं घटता है, गर्मियों में भी वो दूध बनाए रखता है। दूसरी चीज, अगर आप गर्म क्षेत्र में हैं, अगर आपने HF होल्स्टीन फ्रिजियन रख रहे हैं, जर्सी गाय रख रहे हैं, तो क्या आपकी पशु का दूध नहीं घटेगा, आपकी पशु का पतला गोबर नहीं होगा। अपने क्षेत्र का चुनाव, आप क्षेत्र हैं गर्म प्रदेश से, आप रख रहे हैं HF गाय, आप सोच रहे हैं कि 40 लीटर दूध निकालने, नहीं हो पाएगा। सक्सेस होगा तो आपका खर्चा बढ़ जाएगा, कूलर लगवाना पड़ेगा, AC लगवाना पड़ेगा, फीड्स में ध्यान देना पड़ेगा, उसका अच्छी तरह से स्नान रोज डेली नहवाना पड़ेगा आपको, सुबह और शाम डेली गर्मी में उसको स्नान कराना पड़ेगा। ये सब आप देखिएगा नहीं। गांव देहात में आदमी लोग जो है कि खिला देता है और 4 दिन 5 दिन पर नहाएगा नहवाएगा, सबके बस की बात नहीं है, 4 लेबर रखने पड़ेंगे। तो ये चीजें हो गई। अगर क्षेत्र का चुनाव करते हैं, गर्म प्रदेश की पशु है आपकी, आप 5 दिन स्नान भी नहीं कराते हो तो चलेगा, उसके शरीर में वो स्टेमिना में झेलने की ताकत है, उसको सहने की ताकत है। ये सब चीजों का देखभाल आपको करना होगा। दूसरी बात, इसको देखने से आपके पशुओं में जो है कि एक चीज का फायदा होगा कि आपकी पशु पहले तो टिकाऊ हो जाएगी, जल्दी बीमार नहीं होगी और दूध भी उसका बना रहेगा। दूसरी चीज, अब प्रॉफिट की बात करते हैं, दूध से तो प्रॉफिट ले ही रहे हैं, लेकिन आप सोचिएगा कि सिर्फ दूध से ही आप प्रॉफिट कमा के और जो है कि अपना घर मकान और रोटी कपड़ा या आप व्यवस्था कर लेंगे तो नहीं हो पाएगा। अब आपको उससे, दूध से तो पैसा लेना ही है, अब उसका गोबर का भी आपको सेलिंग करना है, उसका भी व्यापार आपको शुरू करना है। डेयरी फार्म खोल रहे हैं तो बिजनेस करने का अगर आपको शौक है, अगर डेयरी फार्म से अगर पशु रखकर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो हमारी बातों को नोट कीजिएगा। सबसे पहले तो आपको दूध से फायदा लेना है, दूध से लेने के बाद अब गोबर से फायदा लेना है। गोबर का कंडा बना के बेचिए, गोबर का जो है कि अगरबत्ती बना के बेचिए, गोबर का जो है कि उर्वरक खाद बनाकर बेचिए, ऑर्गेनिक खाद बनाकर बेचिए गोबर का, गोबर से साबुन बनवाइए, गोबर से बहुत सारे जो है कि चीजों का इस्तेमाल हो रहा है आजकल, जो है कि गाय के गोबर से बहुत चीजें बन रही है। आप नेट पर सर्च कीजिए और देखिए कि गाय के गोबर से क्या क्या चीजें बनता है, उस चीजों को इस्तेमाल कीजिए मेरे पशुपालकों। और गाय के गोबर को जो है कि बर्बाद मत कीजिए, उससे भी आप 2 पैसे कमा सकते हैं। गोबर गैस बना के आप जो है कि अपने घर में जो है कि चूल्हा जला के अपना खाना बना सकते हैं, शुद्ध खाना बना सकते हैं। तो इससे आपको घर में जो है कि 1000 रुपये गैस का बचत होगा। ये हो गई। और दूसरी बात, अब गाय का मूत्र हो गया तो उससे भी आप प्रॉफिट कमाइए। गाय का मूत्र तो आजकल मार्केट में ट्रेंड में है। गाय का जो है कि मूत्र लीजिए, उसके अच्छे तरह से उसका जो है कि बढ़िया से उसको मूत्र को मार्केट में सेल कीजिए। सेल करने की सारी प्रोसेस, कैसे उसमें पैचअप लगाया जाता है, कैसे उसका लाइसेंस लिया जाता है, क्या क्या इसके विधि होते हैं गाय मूत्र का। अगर आप 15-20 गाय रखे हैं तो गाय मूत्र को इकट्ठा कीजिए, उसमें आदमी रखे ही हैं, मूत्र को इकट्ठा करके और इसका एक छोटा सा इंडस्ट्री रूप दीजिए, जो कि गाय के गोमूत्र को आप मार्केट में सेल करवाइए। गाय के गोबर से साबुन वगैरह बहुत सारे चीज बन रहे हैं शरीर के लिए भी और
आपको मैंने बताया, इस सब चीज का इस्तेमाल कीजिए। देखिए एक बिजनेस पर्पज से आप काम कर रहे हैं तो ये सारे चीजों को आप ध्यान देना। एक एक ही आप रखिएगा, सिर्फ गाय के दूध निकाल कर और सेल कर दें, उससे कुछ होने वाला नहीं। गाय का गोबर इस्तेमाल कीजिए, उससे सेल करके पैसे कमाइए। गाय के गोमूत्र से पैसे कमाइए, गाय के दूध से पैसे कमाइए। गाय का गोबर ले जाके खेत में छिड़काव कीजिए, अपने खेत में जो फसल निकल रहा है उसको ऑर्गेनिक फसल निकालिए, और उसको जो है कि जो आपका जो है कि जहर वाला जो है कि बहुत सारे जो है कि केमिकल युक्त जो कि सब्जियां मार्केट में मिल रही है, उस सब्जी अगर आपकी लौकी 40 रुपए मिल रही है, आपकी ऑर्गेनिक जो लौकी है उसको आप 80 रुपए केजी बेचिए, और उसका पब्लिसिटी बनाइए मार्केट में। आप बताइए कि नहीं सर हम जो है कि ऑर्गेनिक शुद्ध जो है कि खेती करते हैं, आप जो है कि खेत में देख सकते हैं, अगर हमारे पास से लेना चाहते हैं तो व्यापार को फैलाइए, बढ़ाइए, जागरूक कीजिए, प्रचार कीजिए। एक ही गोबर से आप बहुत सारा काम कर सकते हैं। और ये आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि डेयरी फार्म बिल्कुल जो है कि घाटे का सौदा नहीं है। एक गाय आपको बहुत सारे जो है कि फायदे दे सकते हैं, और बहुत सारा जो है कि आपको, हाँ अगर अनाड़ी लोग हो, अगर उसका चलाने वाला सही जो है कि पशुपालक न हो तो आपको लॉस हो सकता है। तो ये सारी बातें मैंने आपको इसलिए बताया कि बहुत सारे पशुपालकों के मन में डाउट हो रहा था कि क्या पशु डेयरी फार्म हम खोलें, इसमें नुकसान है या फायदा। जो सब्सक्राइबर भाई ने हमसे पूछा था तो मैंने उसको यही जवाब मैं देना चाहता हूं कि मेरे भाई आपने बहुत सुंदर जो है कि प्रश्न पूछा था, और इसका जवाब मैं यही दूंगा कि आप सिर्फ केवल दूध पर भरोसा न रखिए, उस दूध से भी लाभ लीजिए, गाय के मूत्र से भी लाभ लीजिए, गाय के गोबर से भी लाभ लीजिए। सारे चीज मार्केट में अच्छे दामों से बिकते हैं और अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है, आपको अच्छा प्रॉफिट देगा। तो अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको एक बार लाइक कर दीजिएगा मेरे दोस्तों। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और घंटे वाले बेल को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।